अब तो मुझे बता, ये कितनी ठंडी हवा चल रही है, बहुत ठंडी हवा चल रही है। ओह माय गॉड, हवा भी है तो विंड बहुत ज़्यादा है भाई, और रात को तो और हो जाएगी अभी, समझे। तो जैसे हम लाइट किस्म के वेट के लोग जो ना वो तोड़ने लगेंगे। जोक। मुझे एक अपनी फ्रेंड के लिए कुछ प्रेजेंट लेना था, उसके घर जाना था, ईद के बाद जाना था, तो मेरे पास कुछ प्रेजेंट मैंने ख़रीदा ही नहीं था। अब मैं वॉलमार्ट चली गई, मैंने कहा वॉलमार्ट में देखती हूँ मैं क्या चीज़ पसंद करूँ उसके लिए, क्या गिफ्ट लूँ, क्या प्राइस, क्या प्रेजेंट लूँ। तो मैं तलाश में ज़रा बिज़ी हूँ आज, वॉलमार्ट का चक्कर लगा के। हल्के फ्रेंड का जो प्रेजेंट लेना था, मैं तलाश जस्तजू जारी है कि क्या चीज़ लेनी चाहिए। अब चीज़ ऐसी लेनी चाहिए जो उसे पसंद भी आ जाए, मेरे बजट में भी हो जाए, और प्लस जो है कि मैं उसको वो चीज़ों उसकी पसंद की चीज़ हो। अब मसला ये है कि चीज़ें कितनी सारी हैं, मैं तो कंफ्यूज हो जाती हूँ भाई जब बाज़ार आती हूँ या जब मार्केट में जाती हूँ या सुपर मार्केट में। मैं सोचती हूँ ये लूँ, मैं बेस्ट से बेस्ट लेने के चक्कर में ना पूरा वॉलमार्ट का चक्कर लगा लेती हूँ। कभी मैं सोच रही हूँ कि उसको कोई ड्रेस दे दूँ, कभी कोई पर्स दे दूँ, कुछ ये अपना डेकोरेशन का दे दूँ। मैं कंफ्यूज हूँ कि मैं क्या दूँ, क्योंकि या किचन का कोई वेयर दे दूँ। किचन की क्रॉकरी भी अच्छी आई हुई है, लेकिन सब वो कॉमन ही क्रॉकरी होती है, तकरीबन हर चीज़ हर एक के पास होती है, लेकिन दे सकता है इंसान वो भी। फ़िलहाल तो मुझे ये फ्रेम्स बड़े पसंद आ रहे हैं, मुझे फ्रेम्स की तरफ अट्रैक्शन हो रही है। मेरा तो अपना भी दिल चाह रहा है कि मैं एक फ्रेम अपने घर के लिए मैं ले लूँ, रूम के लिए, लेकिन अभी सब सोच रही हूँ यही। और इतने अच्छे अच्छे फ्रेम्स हैं, मेरे खूबसूरत फ्रेम्स आए हुए हैं वॉलमार्ट में, और ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं है। आप इसको खूबसूरती से इसको डेकोरेट करके वॉल पे लगा सकते हैं या कहीं फिक्स कर सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है। तो मैं इसकी तरफ मेरा अट्रैक्शन ज़्यादा है, तो बस अब देखते हैं। मैं 1-2-3 और राउंड लगा लेती हूँ दूसरी जगह, और फिर यहीं पे आगे पीछे देखती हूँ। अगर मुझे ये पसंद आ जाएगा तो मैं यही शायद प्रेजेंट के लिए ले लूँ, और फिर मैं जब अपने घर जाऊँगी तो उसको देखती हूँ और फिर उन्हें पसंद है, क्योंकि अभी मेरा दिमाग इधर ही चल रहा है। आज प्रेजेंट लेना भी ज़रूरी था, हालांकि बाहर बहुत हवा है। अब बस अब ये लेके मैंने प्रेजेंट ले लिया, मैं निकल रही हूँ। अब मैं वीडियो बना रही हूँ, ये एग्ज़िट का रास्ता है, यहाँ से निकलते हैं। तो सभी लोग जा रहे थे, अभी टाइम भी बंद हो रहा था कि 11 बजे बंद हो जाता है वॉलमार्ट, लेकिन इस वक्त 10:30 के करीब हो के 10:40 10:30 हो रहे हैं। ऐसे ही मैं बाहर जैसे ही निकली तो भाई देखिए क्या हाल है। जैसे लग रहा था कि बस लेकिन ये हवा से मेरे बालों का असर देखिए क्या हो रहा है। इतनी तेज़ हवा है, ठंडी हवा कितनी ज़बरदस्त हवा है, सर्दी हो रही है। कितनी सर्दी हो रही है। हाँ सही है, बहुत ठंड है आज, पर हवा बढ़ी है। वेरी कोल्ड। रात की तकरीबन 8:30 हो रही है।